नमस्ते दोस्तों। आज हम रामटोरिया हिंदी टूल वेबसाइट के हिंदी टाइपिंग टेस्ट ऑनलाइन फ्री प्रैक्टिस टूल के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, यह टूल किसके लिए है? अधिकतर जो हिंदी या इंग्लिश टाइपिंग करते हैं तो उस टाइपिंग में अपनी स्पीड चेक करना चाहते हैं, तो यह टूल उनके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है, जो अपनी गति को देख सकते हैं कि टाइपिंग गति कितनी है। जी हाँ, इस टूल पर आने के लिए आपको होम पेज में आएंगे। जैसे ही ramtoria.com पर, तो आपको यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट हिंदी एंड इंग्लिश, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यह मिल जाएगा। अब इसमें क्या है, इसके फीचर क्या क्या है? सबसे पहले तो यदि आप हिंदी टाइपिंग करते हैं तो यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करें और आप देख सकते हैं कि 30 सेकंड, 60 सेकंड या 120 सेकंड में आप चेक करना चाहते हैं स्पीड गति। और यदि आप इंग्लिश में टाइप करना चाहते हैं तो यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट करें। आप बस यहाँ पर स्टार्ट करें और अपनी गति बनाएं। जैसे मैं इस प्रकार से आप अपनी गति को चेक कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर आप इस प्रकार से देख सकते हैं कि अब यहाँ पर आप पूरा 1 मिनट में आप चेक कर सकते हैं कि आपने कितने अक्षर लिखे हैं, कुछ भी लिखे हैं। तो इस प्रकार से आप यह टूल देख सकते हैं और अपनी गति को चेक कर सकते हैं। दोस्तों, यह सादा सिंपल टूल है, केवल टाइपिंग करने वालों के लिए यूज़फुल है। इसके आप देखिए, यहाँ पर आपके स्पीड बता रहा है और ये बता रहा है। और इसके अलावा रिलेटेड टूल हैं, हिंदी वॉइस टाइपिंग या हिंदी टाइपिंग डैशबोर्ड। तो इन टूल को भी आप चेक कर सकते हैं। साथ में इस टूल से रिलेटेड कंटेंट नीचे दिया गया है, जिसे आप पढ़ सकते हैं। आई होप ये वीडियो थोड़ा आपके लिए ज़रूर अच्छा लगा हो। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका समय